सरकार मानसून सत्र में पूर्व दिल्ली हाई कोर्ट के न्यायाधीश यशवंत वर्मा के खिलाफ महाभियोग चलाने की तैयारी कर रही है। सुप्रीम कोर्ट की इन हाउस जांच समिति ने न्यायमूर्ति वर्मा के आवास से नकदी बरामद होने की पुष्टि की थी। यह मामला 14 मार्च को होली के दिन न्यायाधीश के घर में लगी आग के बाद सामने आया था, जब अग्निशमन दल ने पुलिस को नकदी के बंडलों की सूचना दी। तत्कालीन सीजेआई संजीव खन्ना ने 8 मई को जांच रिपोर्ट राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को भेजी थी। अब यह मामला राज्यसभा सभापति और लोकसभा अध्यक्ष के पास पहुंचा है। महाभियोग प्रस्ताव पारित होने के लिए दोनों सदनों में 2/3 बहुमत की आवश्यकता होगी। यदि न्यायाधीश वर्मा को हटाया जाता है, तो वे संवैधानिक न्यायालय के पहले न्यायाधीश होंगे जिन्हें पद से हटाया गया हो।